अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? आप सबका ठीक ठाक है? मैं बिल्कुल ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। वेलकम टू माय न्यू वीडियो। तो बाइक की रिस्टोरेशन की सीरीज़ चल रही है, तो उसके अगले पार्ट में वेलकम। और आज मैं करने वाला हूँ कि इसका जल्दी से ये जो सारे इसके प्लास्टिक के पार्ट्स हैं सारा कुछ रिमूव करने वाला हूँ। तो इस बाइक का सारा कुछ उतरेगा और आप इसको बिल्कुल नंगा करते हैं, और नंगा करने के बाद ही हमें हर चीज़ में एक्सेस मिलेगी। हम देख सकेंगे कि इसमें क्या कुछ है चेंज करने का और क्या कुछ बुरी हालत में है, और किस चीज़ को पेंट करना है, किस चीज़ को रिपेयर करना है, तो अंदर से मज़ीद इंजन की तरफ। तो फिर ही हम जाके स्पार्क प्लग्स और एयर फिल्टर और इन चीज़ों तक पहुंच पाएंगे। तो आज का मेरा काम सिर्फ यही है कि इसका सब कुछ रिमूव करना है। जो प्लास्टिक के पार्ट्स हैं, इसमें प्लास्टिक ज़्यादा है, बड़े प्लास्टिक से, तो सब कुछ कोशिश करते हैं रिमूव करने की। इसको बिल्कुल जितना हो सके नंगा करने की कोशिश करते हैं। तो चलें जी, सबसे पहले सीट उतारते हैं और टॉप बॉक्स उतारते हैं। ये चीज़ हो चुकी है स्टक। तो ऐसा हो नहीं सकता कि जब बाइक खोलें और कोई ना कोई पेज आपको टफ मतलब टाइम ना दे। अब ये दो जो स्क्रू हैं जो इसके टॉप बॉक्स के हैं, ये बिल्कुल स्टक हैं, पत्थर की तरह हैं। अब मैंने अगर ज़्यादा ज़ोर आजमाई की तो ये नट ही ख़राब हो जाएंगे। अब मैं देखता हूँ, आराम से सोच के इनको करूँगा। बाकी जो साइड पैनियर्स के रैक थे वो मैंने उतार दिए हैं। तो ये रहे जी, इनको पेंट थोड़ी सी ज़रूरत है मगर इतनी ज़्यादा नहीं। तो बाकी रस्ट वगैरह रिमूव करेंगे, जो नेट वगैरह है। मगर ये काम इधर ये अटक चुका है, तो इसको खोलना था और इसके नीचे के प्लास्टिक को खोलना था जिसको पेंट की ज़रूरत है। तो इस पार्ट को करते हैं यहाँ स्टॉप, बढ़ते हैं आगे की तरफ। ये जितने भी प्लास्टिक हैं, ये सारे, ये साइड वाले, अब इनको उतारते हैं।
इस प्लास्टिक ने मुझे बहुत टफ टाइम दिया है दोस्तों खोलते हुए, और बाकी तो तकरीबन खुल ही गया था, इतनी ज़्यादा मुश्किल नहीं पड़ी। और ये प्लास्टिक जो है इसको मैंने मीटर के साथ आता है, तो मीटर को अभी मैंने अलग किया है। तो पहले मैं कोशिश कर रहा था यहीं से खोल के इसको ऊपर उठा दूँ, मगर नहीं, मगर उसके साथ मुझे मीटर भी खोलना पड़ा है। मीटर भी मुझे बाइक से डिसकनेक्ट करना पड़ा है। तो ये रहा जी मीटर इस बाइक का। सेंसिटिव पार्ट है भाई, साइड पे कर देते हैं, नो बाद में चलना ही बंद हो जाए। तो ये चीज़ थी जो हमें उतारनी थी। और एक मिनट से आपको दिखा, ये देखें इसकी हालत प्लास्टिक की, देखें कितना गंदा है। तो इसको पेंट करना था, उधर ही अगर लगे लगे मैं पेंट करता तो ये काफ़ी चीज़ें ख़राब हो जाती। अब मैं इसको तसल्ली से अच्छा सा पेंट करूँगा, साफ़ करूँगा, फिर इसमें मीटर सेट करूँगा और फिर मेरा दिल मुतमिन होगा। तो एक ये पार्ट गंदा था और एक ये पार्ट जो है तकरीबन ठीक ही था, मगर ये नीचे का था, इसका इतना ज़रूरी नहीं। ये फ्रंट का एरिया ये गंदा था, ये फ्रंट से दिखता है, तो इसको क्लियर कोट मारना था और साफ़ करना था अभी ये। और बाकी ये साइड के तो तकरीबन ठीक ही हैं, इनको भी क्लियर करना है। बाकी इनको तो पेंट नहीं करना है, ये ओरिजिनल प्लास्टिक हैं, ये ठीक ही हैं, इनको पेंट की कोई ज़रूरत नहीं है, ना ही करना है, क्योंकि इन पे स्टिकर भी लगे हुए हैं और ये ग्रे कलर के हैं। तो मैं इनको करूँगा ब्लैक पेंट। तो ये आ गया राइट साइड, ये हो गया लेफ़्ट साइड, और ये हो गया मिडल के पार्ट सारे, नीचे और ऊपर के मीटर के। और ये आ गए साइड पैनियर्स, ये ठीक ही हैं बस। तो वैसे ही उतारे हुए पेंट कर देंगे। अब इम्पोर्टेंट पार्ट है ये वाला, जो कि खुल नहीं रहा है, क्योंकि इसकी ये ऊपर वाला रैक उतरेगा तो ये अब बिल्कुल ब्लॉक हैं। मैंने कोशिश की है, ज़्यादा ज़ोर मारा ख़राब हो जाएंगे, ना हुआ तो फिर यहीं से कहीं से पेंट करने की कोशिश करेंगे आराम से जितना हो सका। तो देखते हैं उसके बाद। अभी मुझे ये खोलना है सारा कुछ, वो मैं दिखाता हूँ आपको खोल के। ये वाला और ये वाला पार्ट उतारता हूँ। तो बाकी तकरीबन बाइक नंगा हो चुका है, अभी टैंक उतरना है और ये वो। तो इसको पहले मैं उतार लूँ दो चीज़ों को, फिर दिखाता हूँ कंप्लीट बाइक नंगा होने के बाद। और हाँ, मैंने ये भी उतारना है, अभी इसकी वीडियो नहीं बनाऊंगा, कोशिश करूंगा, मगर इसके जो नेट बोल्ट हैं इनको भी रस्ट पड़ा हुआ है बहुत ज़्यादा। उसके बाद हो सकता है साइलेंसर को, पाइप को भी उतारा जाए, क्योंकि ये देखने पीछे रस्ट। तो ये, और अभी मैंने खोलना है ये सारा, कैमरे के पीछे खोलूँगा, दिखाऊँगा नहीं। ये टॉप भी खोलना है, फ्रंट स्प्रॉकेट का कवर है, इसके अंदर देखते हैं क्या सूरत हाल है। और ये जो रैक हैं, गार्ड हैं, क्रैश गार्ड, इनको भी खोलना है। वैसे ज़रूरत नहीं है, खोलना चाहिए। खोल के एक बार पूरा इसको हल्का करेंगे, फिर जहाँ से पेंट की ज़रूरत होगी फ्रेम को। और हाँ, ये पार्ट भी तो है, इस पार्ट को भी खोलना है अभी, और इसको भी पेंट करना है। तो मैं एक बार सारा कुछ खोल लूँ, खोलते हुए आपको मैं क्या दिखाऊँ, फिर एक ही बार दिखाता हूँ कि क्या क्या उतारा है मज़ीद। अपडेट ये है दोस्तों कि काम फंस चुका है शदीद बुरा। ये मैं साइलेंसर उतार रहा हूँ, इसके पहले मैं दिखा दूँ आपको, ये सारे कवर उतार दिए मैंने, 1 2, और ये नीचे जो गार्ड होता है नीचे स्टील का, ये भी उतार दिया है नीचे से। तो ये सारा कुछ उतार दिया है। अब बारी है साइलेंसर के निकलने की। इसका पाइप मैंने यहाँ से कोशिश की है, नहीं खुल रहा था, तो मैंने ज़्यादा ज़ोर नहीं मारा। वो पिछली बार जैसे हमारा टूट गया था तो काम बढ़ जाता है, तो मैंने छोड़ दिया। मैंने सोचा इसको मिडल से खोलते हैं और अलग कर लेते हैं, मगर सांस चढ़ी है मुझे, देखने में कितना लड़ रहा हूँ इसके साथ, अकेला हूँ इसलिए। ये जो बहुत बुरे थे हालत इनकी, रस्ट, वो मैंने फिर बड़ी मुश्किल से क्लीन की है इस वायर से, स्टील के वायर से। उसके बाद थोड़ा सा ज़ोर मारा है तो खुल गया है। मुझे डर था नहीं खुलेगा, फंसेगा, मगर साफ़ सफाई के बाद खुल गया है। अब रियल इशू आ गया है ये वाला, ये अटका हुआ है। तो इसको मैंने बहुत कोशिश की है खोलने की। सारे ये नट बोल्ट इसके मैंने खोल दिए, जितने भी थे इधर इधर सारे ओपन है। अब ये यहाँ से आज़ाद है, बस यहाँ से अटका हुआ है और ये खुल नहीं रहा है मुझसे। और मैंने फिर इस तरह पेचकस रख के थोड़ा सा हिट की है, मगर ये देखें इसका रस्ट की वजह से इसका जो पाइप है वो भी टूट रहा है यहाँ से। तो अब देखते हैं क्या बनता है। अब बंदा अकेला हो तो काफ़ी टफ हो जाता है, 2 बंदे हों तो हाथ लगते हैं, 2 तो जल्दी हो जाता है काम। सुबह से लगा हूँ, अकेला हूँ, सांस भी बहुत चढ़ी हुई है। और ये भी मैंने दिखाया नहीं आपको, ये भी मैंने खोल दिया इसका साइड क्रैश बार। और ये देखें इसकी हालत,
कितनी गंदी है, रस्ट है। ये सारा कुछ क्लीन करूँगा, इसको ग्रीस करूँगा और सारा कुछ। और बाकी ये तो मैंने आपको दिखाया है। आहिस्ता आहिस्ता बाइक खुल रही है और ये नहीं खुल रहा है, इसको मैंने बहुत ट्राई किया, इसको मैं नहीं मज़ीद तंग करूँगा क्योंकि यहाँ से ये ख़राब हो जाएगा, फिर बिल्कुल किसी काम का नहीं है। तो कोशिश करूँगा फिर भी, मगर मुश्किल लग रहा है। और यहीं से स्प्रे कर दूँगा। वैसे यही इम्पोर्टेंट पार्ट था जो मुझे कलर करना था, मगर चलें, अगर साइलेंसर उतर गया तो फिर मुझे थोड़ा सा इजी हो जाएगा इसको थोड़ा पेंट करने में। तो यहाँ से तो हो जाएगा, कोई इशू नहीं है, बस ये नीचे का पार्ट। तो देखते हैं क्या बनता है। उसके बाद टैंक रिमूव करना कोई इतना इशू नहीं है, वो हो जाएगा। अभी जिसने मुझे टफ़ टाइम दिया हुआ है वो यही है। तो देखें इसकी हालत कितनी ख़राब है, इसलिए इसको उतारना बहुत ज़रूरी है, ताकि इसको उतार के इसकी रस्ट रिमूव की जाए, उसके बाद पेंट किया जाए जो होता है रस्ट प्रूफ, ताकि ये फिर लॉन्ग लाइफ जिए मज़ीद। अभी चल तो रहा है, इशू नहीं है, मगर ये चीज़ रहे तो ख़राब हो जाती है, ये सुराख हो जाते हैं साइलेंसर के पाइप में। तो ये है जी, अब देखता हूँ मैं क्या बनता है। या हो सकता है खुले और इसके अंदर जो वाशर होता है वो ख़राब हो जाए, फिर नया ऑर्डर करना पड़े, कुछ भी हो सकता है, देखते हैं। और ये जो पार्ट है इसको मैं इधर साथ ही लगे क्लीन करके पेंट कर दूंगा, मगर उतर नहीं रहा है ये। इसको भी मज़ीद ख़राब नहीं करेंगे, यहीं पे ही कोशिश करेंगे, लगा देंगे। तो दोस्तों चेक करें, यहाँ से भी अब खुल चुका है। ये नहीं खुल रहा था तो मैंने कहा आखिरी ट्राई मारते हैं, इसको टूट गया तो खैर है, अब जो होगा देखा जाएगा। तो ये दो इसके जो नट है ये निकल चुके हैं यहाँ से, ये देखें ये आज़ाद हो चुका है, मगर ये पाइप यहाँ भी फंसा हुआ है। तो दोनों जगह से स्टक है, यहाँ से भी यहाँ से भी। क्यों? रस्ट की वजह से। तो ये पहली बार खुल रहे हैं जब से बाइक कंपनी से निकला है, इसलिए। अगर एक बार कभी पहले खुले होते तो अब खुल जाते। तो ये इशू होता है रस्ट की वजह से, इसलिए मैं इसको उतार रहा हूँ ताकि मज़ीद फ्यूचर में और ख़राब ना हो। तो ये होता है रस्ट का इशू। अब ये मैं कोशिश कर रहा हूँ, हिट भी कर रहा हूँ, ये रबड़ की है थोड़ी सी, फिर भी नहीं है, देखें। अब कोशिश करता हूँ, अब पूरा ही उतरेगा यहाँ से वहाँ तक जी। तो दोस्तों तकरीबन काम सारा ख़त्म हो चुका है, और वही दो चीज़ें जो अटकी हुई हैं वही अभी भी अटकी हुई हैं। बाकी सारा कुछ उतार दिया, मगर मैं आज बिल्कुल अकेला हूँ तो लड़ लड़ के थक गया हूँ इससे। अब मेरी हो चुकी है बस, तो अब मैं ख़त्म करता हूँ और दिखाता हूँ आपको कि क्या कुछ उतारा है बाइक से। तो सबसे पहले साइड पैनियर्स उतार दिए गए हैं, क्या बोलते हैं, क्रैश गार्ड साइड से उतार दिए गए हैं, दोनों साइड के। नीचे का जो क्रैश गार्ड होता है, इंजन के नीचे प्लेट होती है, वो उतार दी है। उसके बाद साइड के सारे प्लास्टिक जितने भी हैं, फ्रंट के मीटर के ऊपर के नीचे के सारे उतार दिए हैं। और साइलेंसर के जितने भी कवर थे, ये 2 पीस थे, ये भी उतार दिए हैं। और टैंक भी उतार दिया है। इसकी हालत जो टैंकी की है स्क्रैच ज़्यादा हैं, बाकी खैर ये ठीक है। और इसके अंदर भी रस्ट है, वो भी क्लीन करेंगे। और टैंक के नीचे भी देखें, यहाँ पे भी रस्ट है, तो इसको भी पेंट कर देंगे नीचे से, ताकि मज़ीद रस्ट ना लगे। और ये आ गया चेन के फ्रंट स्प्रॉकेट का कवर, देखें कितना गंदा है, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। और ये चेन की बैक, ओए नट मेरे गुम हो रहे हैं, ये देखें। तो कितनी सफाई इसको चाहिए थी वो मैं दिखाता हूँ आपको। ये चेक करें, फ्रंट स्प्रॉकेट के नीचे देखें कीचड़ कितना है और बहुत गंदा है। हाँ, तो चेन के जो स्प्रॉकेट हैं वो नए मैंने चेक किया, ये फ्रंट वाला भी नया है, पुराना भी नया है, और चेन भी तकरीबन नया ही है। तो ये हमें बदलने की ज़रूरत नहीं है, बस क्लीनिंग करेंगे तो ये चलो अच्छा हो गया है। उसके अलावा ये इंजन की हालत है, रेडिएटर है, रेडिएटर को पेंट करेंगे यहाँ से और साफ़ सूफ करेंगे, बाकी ठीक है। इंजन को यहाँ से क्लीन करेंगे, ये चीज़ें क्लीन करेंगे सारी, ये बहुत कचरा है, ठीक है, साफ़ करेंगे। और जहाँ पे पेंट की ज़रूरत होगी वो। तो ये फ्रंट का एरिया देखें, सारा बिल्कुल नंगा हो चुका है। मैंने फ्रंट की स्क्रीन भी उतार दी है ताकि ये एरिया भी पेंट कर सकूँ। ये प्लास्टिक जो है, ये वाला अंदर वाला, ये बाहर वाला नहीं, ये वाला जो पार्ट है इसको पेंट करूँगा। तो साफ़ सूफ भी करूँगा, ये रस्ट है और ये रस्ट भी क्लीन करूँगा, ये सारी चीज़ें भी उतारूँगा। और यहाँ पे थोड़ी रस्ट है, इसको क्लीन करेंगे। फुल तो नहीं हो सकेगी, मगर जहाँ जहाँ हमें रस्ट दिखेगी इंपॉर्टेंट पार्ट्स पे, वहाँ पे क्लीनिंग करेंगे।
और अभी एयर बॉक्स खोलना है, उसके अंदर भी काफ़ी गड़बड़ होगी, वो बात का काम है, वो बाद में देखेंगे ये इलेक्ट्रॉनिक्स और ये वो। अभी इसकी जो है ना कॉस्मेटिक रस्ट और बॉडी के जो पार्ट्स हैं वो कलर करने ये वो, तो ये नहीं उतरा है, ठीक है। इसको मैंने बहुत कोशिश किया और अब ये देखें ये स्लिप हो चुका है, अब ये बिल्कुल भी नहीं खुलेगा। तो मैंने हर तरह से ट्राई किया, नहीं खुला है। फिर मैंने इम्पैक्ट गन है जो मेरे पास, ये इम्पैक्ट ड्राइवर, इससे भी खोलने की कोशिश की है, ये आगे लगा के, तो उससे भी नहीं खुला है। नॉर्मली वो बहुत पावरफुल चीज़ है, उससे खुल जाना चाहिए, उससे भी नहीं खुला है। तो ये स्लिप हो चुके हैं, तो इनको मैं अब मज़ीद नहीं छेड़ सकता, अब ये ख़राब हो चुके हैं, ये नहीं खुलेंगे। तो ये जो नीचे का पार्ट है यही इंपॉर्टेंट था पेंट करना, और मुश्किल है एरिया इधर, मगर कोशिश करेंगे किसी तरह आखिर करके ही छोड़ेंगे इंशाल्लाह। तो ये सारा मैं वैसे ही पेंट करूँगा। दूसरा साइलेंसर नहीं खुल रहा है भाई, इसका एक और नेट था इस तरफ, मैं दिखाता हूँ उसको कितनी रस्ट पड़ी हुई है। ये वाला नेट देखें कितनी रस्ट पड़ी हुई है। ये साइलेंसर का दूसरा, मुझे याद ही नहीं रही थी इसका दूसरा पाइप भी है, क्योंकि 2 सिलेंडर हैं, 1 सिलेंडर नहीं है, तो वो अंदर लगा हुआ है, ठीक है। वहाँ से मैंने खोल दिया है, वो भी इनसे नहीं खुल रहा था, मगर वो जो इम्पैक्ट ड्राइवर है उसके साथ उसके आगे वो लंबा सा लगाया तो पहुंच गया, नहीं तो ये चीज़ें पहुंच भी नहीं रही थी। वैसे ही मुझे याद आया कि मेरे पास वो चीज़ भी है, तो मैंने चेक किया तो वो पहुंच गई, खुल गया। अब ये यहाँ से बिल्कुल लूज़ है, ये देखें मैं हिलाता हूँ शायद आपको दिख जाए अंदर, ये नहीं दिखेगा, यहाँ से बहुत अंधेरा है। तो वो वाला पाइप हिलता है, वो लूज़ है क्योंकि वो ऊपर है, मगर ये वाला पाइप नहीं हिलता, ये स्टक है, रस्ट पड़ी हुई है, और ये वाला भी। तो ये अब काम थोड़ा सा टफ है, ये अब हसन आएगा या कोई बिलाल आएगा तो बाइक को पकड़ेगा, या 2 हाथ होंगे तो हो सकेगा। बाकी देखते हैं, यही सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट था जिसको पेंट करना ज़रूरी था। ये देखें रस्ट पड़ रही है, बाकी तो तकरीबन ठीक ही था फिर भी। तो ये सब कुछ था। अब ये वीडियो यहाँ पे ख़त्म। ये वीडियो सिर्फ इसको खोलने की और बिल्कुल नंगा करने की थी, तो बिल्कुल नंगा कर दिया है, सवाए इसकी चड्डी के ये रह गई है, इसको हम इधर ही पेंट कर देंगे। चलो इतना तो पर्दा ज़रूरी है सारा नहीं नंगा करना चाहिए, तो इतना ज़रूरी है इसका, चलें खैर है। बाकी अब मैं थक चुका हूँ, अब बस हो सकता है अभी मैं घंटा ब्रेक लेके इनको पेंट करना भी शुरू कर दूँ, क्योंकि पेंट वो हमारे पास पड़ा हुआ है सारा, तो अगर बचा हुआ तो कर देंगे, अगर ख़त्म हो गया तो फिर नेक्स्ट कल परसों तो वो पार्ट आएगा दूसरा, क्योंकि एक ही पार्ट में सब कुछ नहीं बन सकता है। तो थैंक यू फॉर वाचिंग, नेक्स्ट मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।